अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुश्ताक खटक। आप देख रहे हैं मेरा चैनल MBA मुश्ताक बर्ड्स अकेडमी। आज मैं आपको बताऊंगा परिंदों में कैल्शियम की कमी को दूर करने का नेचुरल तरीका क्या है, कौन सा ऐसा आइटम है जो किसी भी मेडिसिन से पाक है, बिल्कुल प्योर है, नेचुरल है, सस्ता है और बहुत ही अच्छा है, और उसके फ़ायदे क्या हैं। मैं आपको पहले दिखा देता हूं कि वो किस शेप का होगा। देखते ही आप समझ जाएंगे कि मैं किस अनमोल चीज़ की बात कर रहा हूं। ये देखें, आज हम बात करेंगे इस पे। इसे कहते हैं समंदरी झाग। समंदरी झाग ये समंदर से आता है, ठीक है, बहता हुआ आता है, साहिलों तक लग जाता है। फिर इसको जो भी जिनकी भी ये ड्यूटी है, जो इनका ये कारोबार है, वो ये इन्हें मार्केटों तक ले आते हैं और मार्केटों से होते होते हम तक पहुंचता है। इसे बोलते हैं कटल बॉन फिश। इंग्लिश में इसे बोलते हैं कटल बॉन फिश। उर्दू में लोकली हम कहते हैं समंदरी झाग। करीब से अगर आप देखें तो ये ऐसा होता है। इसकी तस्वीर भी मैं लगा दूंगा। अब ये करता क्या है, देखें, ये कैल्शियम का बहुत भरपूर सोर्स है। ये कैल्शियम की, इसमें आपको मिलेगा कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम फॉस्फोर, फास्फोरस, सोडियम, मैग्नीशियम और दीगर तरह के सॉल्ट। ये मुरक्कब है इन तमाम चीज़ों का। बेहतरीन चीज़ है, बेहतरीन। आपको अंदाज़ा भी नहीं होगा कि ये कितना मुफीद है, मगर अब जब मैं आपको बताऊंगा तो आपको पता चलेगा कि ये सस्ती सी चीज़ कितना कारआमद है और कितना फ्रूटफुल है आपके ब्रीडिंग सेटअप के लिए, आपके फॉर्म के लिए, आपके परिंदों के लिए। तो मैं अब आपको बताऊंगा इसके फ़ायदे। देखो दोस्तों, मैंने तो आपको बता दिया कि कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सॉल्ट वगैरह क्या कुछ इसमें मौजूद है, ठीक है। अब दूसरी भी चीज़ें देखें। पहली चीज़ तो ये है कि ये सस्ता आता है। 600 रुपये किलो, 500 रुपये किलो या 700 रुपये किलो, ये रेट इसका होता है। किलो के हिसाब से मिलता है, ठीक है। एक पीस मेरे ख्याल में ये बन जाएगा कोई 20 या 30 रुपये का बन जाएगा, इस तरह से, अगर ये इस पीस की बात करें। अब दूसरी चीज़ क्या है कि हम अपने कॉलोनी सेटअप में जो कॉलोनियाँ लगाते हैं या केजेस में रखते हैं, उसमें क्या होता है, इनके लिए टॉयज़ नहीं होते, खेलने कूदने का नहीं होता। हमने बस सोचा होता है कि यार बस परिंदा है, खा रहा है, पी रहा है और ये मौज मस्ती कर रहा है, ठीक है। नहीं, ऐसा नहीं है। अब देखें, अगर मैं फिंच की बात करूँ, जो पीछे आपको दिख रही है फिंच जो है, ठीक है, इनकी चोंच, अक्सर चोंचों में प्रॉब्लम आ जाती है। ये जहाँ पर कैल्शियम, मैग्नीशियम, सॉल्ट वगैरह ये सारी चीज़ें इसको प्रोवाइड कर रहा है, वहाँ पर ये इनकी चोंच को भी मैनेज कर रहा है, मेंटेन कर रहा है। क्योंकि वो आके इसको क्या करती हैं, इसको टुक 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 मारती रहती हैं, जिससे उनकी चोंच की जो धार है ना, चोंच यानी मुँह जो होता है इनका, उसकी जो धार है वो मेंटेन और मैनेज रहती है। यानी वो बढ़ेगी नहीं, वो कटेगी नहीं, कुछ भी नहीं होगी। वो एक एक्सरसाइज चल रही है, यानी तराश रहे हैं, वो समझ लें, खा भी रहे हैं और तरशे भी जा रही हैं। दूसरी चीज़ क्या है कि ये खिलौने का काम भी करता है। जब परिंदे के पास कोई एक्टिविटी नहीं होती तो परिंदा स्ट्रेस में आ जाता है। जैसे एक हम हमारे में होती है ना यकसानियत, एक ही रूटीन में, एक ही सर्किल में चल रहे हैं, स्ट्रेस में आते हैं, तो ये एक एक्टिविटी का काम भी करता है। परिंदे इसमें ठक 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 ठोका ठाकी लगे रहते हैं, खाते रहते हैं, उसमें उनका टाइम निकलता है, इंगेज रहते हैं। एक ये चीज़ भी है कि ये खिलौने का भी काम करता है, यानी सेहत भी है, खिलौना भी है। इंटरनल चीज़ें जो कैल्शियम में उनकी हड्डी कमज़ोर हो रही है, उनके जो है एग शेल वीक हो रहे हैं। और दूसरी बड़ी चीज़ क्या है कि ये डालने से मैंने देखा है कि फिंच की स्पेशल बात करूं, दूसरे परिंदे भी जो इसको खाते हैं, यकीनन उनका भी यही होगा। इसे डालने से परिंदा ब्रीडिंग की तरफ माइल होना शुरू हो जाता है। अब या इसे डालने का मतलब ये भी हो सकता है कि शायद देख के इन्हें अंदाज़ हो, मगर असल चीज़ तो ये होती है कि इससे खाई जाने वाली जो भी इनके अंदर चीज़ें जाती हैं, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सॉल्ट, जिस सूरत में भी जाती हैं, वो उनके अंदर ऐसे हार्मोन्स डेवलप करती हैं जिससे वो ब्रीडिंग की तरफ आ जाते हैं। तो ये बेहतरीन चीज़ है। इसे आप अपने केज में रखें, अपने परिंदों को दें, हमेशा रखें। लटका के रखना चाहते हैं लटका के रखें, लिटा के देना चाहते हैं लिटा के दें। वरना एक तरीका ऐसा भी है कि इसका जो ये खोल है, बैरूनी खोल, ये सख्त होता है, इसको किसी भी नोकीली चीज़ से हटा दें। देखें, ये भी जुड़ा हुआ है ना, देखें, ये देखें, ये पीस हट गया, तो ये बहुत आसानी से हट जाता है। जब ये हट जाए तो ये खोल हट जाएगा और ये ऐसा पीस रह जाएगा। उसको आप इमाम दस्ते में कूट दें, किसी भी तरह कूट के उसका पाउडर बना दें। पाउडर फॉर्म में थोड़ा थोड़ा किसी दाने के साथ मिला के दे दें, थोड़ा थोड़ा इस तरह थोड़ा थोड़ा डालते रहें। दूसरी चीज़ इसके बारे में मैं ये बताऊंगा, इसके बारे में लोग काफ़ी कुछ बोलते हैं
अगर सिंपल लफ्ज़ों में ये कह दूँ कि यार ये समंदर में मछली, उसकी कमर का जो एरिया होता है मछली का, एक ख़ास किस्म की मछली समझ लें, उसकी कमर का एरिया है, उनमें ये कहा जाता है कि वो कुदरती अमल है, वो अपनी प्रोटेक्शन के लिए, यानी कुदरत ने हर चीज़ को अपनी प्रोटेक्शन का एक तरीका दिया, उनकी प्रोटेक्शन के लिए उनके ऊपर के हिस्से में ये पैदा हो जाता है, अंदर की तरफ पैदा हो जाता है ये सख्त फॉर्म में। जैसे आपने देखा टर्टल, कछुआ, कछुए के भी ऊपर खोल होता है। प्रोटेक्शन है ना, कुदरत है, कुदरत का कानून है, मेरा खालिक हर चीज़ पे कादिर है, वो हर चीज़, वो बहुत बड़ा क्रिएटर है, हर चीज़ को प्रोटेक्शन उसने ही देनी होती है। तो ये उस मछलियों में ये यूँ बन जाता है। अब ये हार्ड है, ऊपर से ये हार्ड है, तो ये यकीनन उनकी प्रोटेक्शन के लिए बना होता है। अब कुछ लोगों का कहना ये है कि वो इसको खुद से एग्ज़िट कर देते हैं अपने से, कुछ लोगों का कहना ये है कि ये साइज़ में जब बड़ा हो जाता है तो वो निकाल देते हैं, मगर बड़े छोटे सभी दिखते हैं। बहरहाल बताने का मकसद ये था कि आप ये ना समझे कि समंदर में ये खुद ही पानी में ही घूम रहा है या पानी से ही बन जाता है। ये आबी जानवर जिसको हम कहते हैं कि समंदरी जानवर में मछली की जो फैमिलियों में टच होते हैं, उनमें कुदरती तरीके से ये अंदर पैदा होता है, और फिर कोई एक प्रोसीजर होगा, वो आप गूगल से तहकीक कर लें, उस प्रोसीजर को पूरा होने के बाद ये एग्ज़िट कर देती हैं। फिर ये हल्का होता है, तो इसलिए पानी की लहरों से होता ये साहिल तक आ जाता है। साहिल में आने के बाद मछेरे या जो जिनका ये काम है वो हम तक पहुंचा देते हैं। तो ये हर वक्त अपने पास रखें, अपने पिंजरों में रखें, परिंदों को दें, क्योंकि ये आप अपने परिंदों को देंगे तो बहुत महंगी महंगी मेडिसिन देने से बच जाएंगे। फ़ैसला आपने करना है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो भी आपको बहुत कुछ सिखा गई होगी। आपके परिंदों में जो भी बीमारियां हैं हड्डियों से रिलेटेड, पर से रिलेटेड, फीदर से रिलेटेड, वो दूर होना शुरू हो जाएंगी, अंडे अच्छे आना शुरू हो जाएंगे, ब्रीडिंग की तरफ परिंदे माइल हो जाएंगे, ज़्यादा अंडे आएंगे, बच्चों की नशोनुमा भी अच्छी होगी, आपको भी फ़ायदा होगा तो दुआ ज़रूर देंगे। अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो हो सकता है वो आप ही के मसले को रिजॉल्व कर सके, उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। बेल आइकन को क्लिक नहीं करेंगे तो नोटिफिकेशन नहीं आएगा। मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।